हेलो गाइस, मैं अनिल कुमार। मैं बंगलौर गया हुआ था अपने बेटे के पास। उस टाइम पे ये स्मार्ट लॉक ख़राब हो गया था। ना ये ऐसे घुमाने में घूमता था, ना बटन बंद करने पे खुलता था। तो उस समय मेरी माता जी और मेरी बेटी बहुत परेशान हो गए थे, क्योंकि यहाँ से लॉक नहीं खुल पा रहा था। तो ये लोग जाते थे नीचे उतर के, इधर से रास्ता नीचे गया है, नीचे एक दरवाज़ा है, उसे खोल के जाते थे बेचारे। ऑफिस जाना या बाज़ार जाना इस तरह से करते थे। बहुत परेशान थी माता जी भी कि किस तरह से कोई काम वाला आएगा तो कैसे होगा, कोई आ गया तो कैसे दरवाज़ा खोलेंगे। बहरहाल प्रिया ने अपने फ्रेंड को बुलाया। विशाल ने वहाँ बंगलौर से ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग करके विशाल बताता रहा कि ऐसे ऐसे इसको करते जाओ खोलते जाओ। तो ये सब खोल खाल के ये निकाल के बाहर रख दिया गया था, इसको बाहर निकाल दिया था, जिससे कम से कम इससे दरवाज़ा बंद हो जाए और ये बंद कर दें। ये हो गया था अब सिस्टम। ये हटा के यहाँ से उठा के उधर वहाँ रख दिया गया था। बहरहाल आज मैं सोचता रहा कि मैं इसको किसी तरह कोशिश करके करूँगा। तो मैंने ये पूरी डिवाइस, ये जो आप डिवाइस देख रहे हैं, ये पूरी डिवाइस रखी हुई थी अलमारी में। मैंने उधर उसके बैक साइड तो मैंने फिट कर दी है। बैक साइड में उसके सारे पेज खोले। जो इसका मैनुअल सिस्टम है, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम अलग होता है, मैनुअल सिस्टम अलग होता है, मैकेनिकल जिसे कहते हैं। तो मैकेनिकल सिस्टम खोला है इसका, तो उसमें तमाम गंदगी है वो लगी हुई थी मोटर के पास में, और उसको मैंने ब्रश से साफ़ किया। सब करने के बाद में उसको दोबारा फिट किया। तो फिट करते समय जो गियर होते हैं, वो गियर मैं ठीक से नहीं फिट कर पा रहा था, लेकिन फिर लगा रहा कि शायद मैं गियर फिट कर लूँ। गियर फिट हो गए। फिर मैंने सह लगाए, तो फिर वही टू टू सह लगाने के बाद कर रहा है। तो मुझे विशाल की याद आई। विशाल ने कहा तो बताया था कि उसको बाहर जाके जो इसका कार्ड मिला हुआ है, इसके साथ एक कार्ड मिलता है, दिस वन इज़ द कार्ड। ये कार्ड होता है, याले का ये कार्ड होता है। इसको जब बाहर से टच करते हैं तो दरवाज़ा खुल जाता है, पासवर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मैं बाहर गया, ये अब देखिए खुल गया इसमें। और फिर मैंने इसको बंद किया। जब ये अब जैसे ये बंद हो गया है, तो ये देखिए ये खुल गया है। अब इस समय ये सही वर्क करने लगा है। तो उस टाइम की मैं बात बता रहा था। तो जो टू बंद नहीं हो रही थी, वो फिट करने के बाद में मैंने यहाँ पे ये कार्ड टच कर दिया, अपने आप उसकी टू बंद हो गई होना। उसके बाद से भगवान की कृपा से ये लॉक अब काम करने लगा है। मैनी थैंक्स गोज़ टू माई सन, जिसने मुझे ये तरकीब बताई थी, और मैं उसी में लगा रहा और इस ताले को सही कर दिया। भगवान ये ताला फिर चलता रहे, मेरे जाने के बाद इन लोगों को दिक्कत न दे, बस। थैंक गॉड।